अरे चिच्चा, सर्दी का मौसम आ गया है, कपड़े कैसे धुलूं? अरे गर्म पानी करके कपड़े धो लो। अरे ओ भाई साहब, हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता है। ये देखिए, ड्रीम इलेक्ट्रॉनिक आपके लिए लेकर आया है वॉशिंग मशीन। मात्र 9,000 रुपए लेकर आएं और ड्रीम इलेक्ट्रॉनिक एंड फर्नीचर से वॉशिंग मशीन अपने घर लेकर जाएं, वो भी पूरे 5 साल की वारंटी के साथ। अब ठंडक के मौसम में आपको अपने हाथ से कपड़े धुलने की जरूरत नहीं है। अब आप ठंडक से भी बचे रहेंगे और डॉक्टर को पैसे देने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी।